हमने भी किसी से प्यार किया था, हाथों में फूल लेकर इंतज़ार किया था। भूल उनकी नहीं, भूल तो हमारी थी। भूल उनकी नहीं, भूल तो हमारी थी, क्योंकि उन्होंने नहीं, हमने उनसे प्यार किया था। झूठी मोहब्बत, मीठी बातें, साथ निभाने की कस्में, कितना कुछ करते हैं लोग सिर्फ वक्त गुजारने के लिए।